अगर तुम अभी भी साउंड इफेक्ट ढूंढने के लिए YouTube पे जाकर सर्च करते हो ना तो वीडियो एडिटिंग छोड़ दो, क्योंकि आप यूज कर सकते हो ये वेबसाइट जहाँ पे आपको सारे वायरल साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, जैसे कि ये। और ये सारे साउंड इफेक्ट को आप सिर्फ 1 क्लिक में प्ले करके डाउनलोड भी कर सकते हो। अब YouTube से लिंक को कॉपी करके वीडियो को डाउनलोड करने का टेंशन ही खत्म। अब बस वेबसाइट के लिए फॉलो करके कमेंट कर दो साउंड, मैं आपको पर्सनली DM कर दूंगा। सो ऐसे ही अमेजिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए पेज को फॉलो जरूर कर लेना। सो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो पे।